Work it. भाई अभी हम लोग अपने आ चुके हैं क्या फ्रॉम दिल्ली। दिल्ली। और अभी जो बजे हैं कितने बजे हैं भाई? बज चुके हैं 11। पौने 12। पौने 12 बज चुके हैं। कितना टाइम हो चुका है? पौने 12 बजे यहाँ पर देखने आए क्योंकि ये सामने है। Work it. इनकी वजह से हमको ये प्रीमियम वाला रूम लेना पड़ा और ये यहाँ पे इससे कैटेगरी के लड़के हैं। आराम है यहाँ पे। ये देखिए क्या कर रहे हैं। अबे भाई यार कैसे चलोगे कल यार? कहाँ? वही जैसा कि हमें इस टाइप का ये रूम मिला हमें, मैं आपको दिखा दें। Work it. और यहाँ पे ये एसी है भाई। और यहाँ पे ये मैं काफ़ी ठीक ठाक रूम है। यहाँ से आप बाहर का व्यू देख सकते हैं पूरा। अभी यहाँ पे व्यू नहीं दिखेगा क्योंकि अंधेरा है। यहाँ पर रात हो चुकी है और बज चुके हैं टाइम यहाँ पर 1:09 रात के।